अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरे चैनल में खुशामदीद। और गाइस, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जाके सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कमेंट करके ज़रूर बताओ कि आपने सब्सक्राइब कर लिया। और गाइस, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबके प्यार के लिए। एक्चुअली आज की वीडियो मैं कैमरे से नहीं मोबाइल से रिकॉर्ड कर रहा हूँ, उसकी वजह कि आप सबको पता है कि मेरा लैपटॉप ख़राब हो गया हुआ है। और कल मैंने कैमरे से रिकॉर्डिंग की थी और मैं भूल गया कि मेरा लैपटॉप ख़राब है और फाइल कैसे ट्रांसफ़र करूँ। ठीक है, तो इसलिए वो लैपटॉप में रहेगी। तो मैं जब मेरा लैपटॉप सही होगा तो तब अपलोड करूँगा। मुझे पता है बहुत लोग इंतज़ार कर रहे थे मेरी वीडियोस का, तो इसलिए आज मैं मोबाइल से रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ अपनी। ठीक है, मोबाइल से रिकॉर्डिंग करके मोबाइल से सुनूंगा, जैसे कि आपको पता है मोबाइल पे वीडियो देखूंगा और मोबाइल पे एडिट करूँगा और मोबाइल पे अपलोड कर दूँगा। जैसे कि आज मैंने एक पोस्ट लगाई थी अपने कि कौन कौन चाहता है कि मैं यूट्यूब की वीडियोस कैसे बनाते हैं, कैसे मैं अपलोड करता हूँ, कैसे अपलोड करता हूँ, क्या करता हूँ, हर चीज़। आज की वीडियो सारी मोबाइल से, आज की अब जितनी भी वीडियोस बनेगी मोस्टली मोबाइल से बना करेंगी, ताकि मैं आप लोगों को बता भी पाऊँ कि मैंने कैसे यूट्यूब शुरू किया। अगर आप लोग करना चाहेंगे तो प्लीज़ बताइएगा, तो मैं इंशाल्लाह आप सबकी हेल्प भी करूँगा उसके बारे में। ठीक है गाइस, आज मैं देखने के लिए हूँ पाकिस्तानी स्ट्रीट फूड इन कराची, मोस्ट फेमस गोशिया नल्ली बिरयानी एंड दोराजी समथिंग। ओके, तो मैं ये वीडियो देखूंगा कैसी है। एक्चुअली मुझे रिक्वेस्टें आ चुकी थी इसके बारे में, लेकिन टाइम नहीं, मैंने सोचा अब OST के अलावा भी कुछ वीडियोस बनानी चाहिए। तो आज मैं स्ट्रीट फूड देखूंगा पाकिस्तान कराची का, तो आए हम लोग मिलके देखते हैं। ओके, कराची आए हो तो नली बिरयानी ट्राई करो। धोरा जी का गोला जरूर ट्राई भाई जावेद निहारी। कराची आए हो तो नली बिरयानी जरूर खाना, वरना कराची आने का कोई फायदा नहीं खाए होंगे। नली बिरयानी भाई जावेद की निहारी जरूर। भाई धोरा जी का गोला नहीं खाओगे तो कोई फायदा नहीं है कराची का खाने सबसे हमारा कराची सबसे अच्छा। तो आज आपका भाई जाएगा गौसिया नली बिरयानी खाने और जावेद की निहारी खाने। हाँ भाई, मैं पहुंच चुका हूँ लियाकताबाद में गौसिया नली बिरयानी, जिसकी इतने मुझे मैसेजेस आ रहे थे कि गौसिया की नली बिरयानी ज़रूर खाओ। तो ये मेरे साथ खड़े हैं, आपको बताएंगे गौसिया नली बिरयानी के बारे में। बताएंगे। अरे हमने 192 से स्टार्ट करी है बीफ बिरयानी से पहले। अब इसको हमें 6 महीने हुए हैं नली बिरयानी, जो पूरे पाकिस्तान में नहीं है, याद करिए नली बिरयानी। ये इसको कहते हैं नली। और नली बिरयानी शुरू किए थे सिर्फ 6 महीने में, 6 महीने में ये मशहूर हो गई है कि नली बिरयानी है कराची में। इसके असल में ऑनर हम ही है नली बिरयानी के, बाकी सब इसके बाद से सब ये सर 400 रुपये किलो की है और नली के 50 रुपये अलग होते हैं। सही है, और बगैर वेट के डलती है नली, तो इसलिए उसके पीस के हिसाब से 50 रुपये होता है। जब भी आप कराची आएँ तो गौसिया नली बिरयानी ज़रूर चेक करें आप, इंशाल्लाह ज़रूर चेक करें भाई, ज़रूर चेक करें। यार पानी आना शुरू हो गया मुझे, मैं ज़रूर खाने का रिव्यू देना। हाँ भाई, नली बिरयानी मेरे सामने आ चुकी है। ये इतनी ज़्यादा इन्होंने नली बिरयानी दी है। ये 1 किलो जो है वो होती है 400 रुपये की, और उसके साथ जो नली अगर लेनी है तो 50 रुपये एक्स्ट्रा होते हैं। 1 किलो एक बंदे के लिए नहीं होती, 1 किलो तकरीबन 3 बंदे 1 किलो खा सकते हैं। और इसके अंदर असल चीज़ जो है वो है ये नली। ये इतनी बड़ी नली है, और नली कहते हैं बीफ की टांग, बीफ की ये पाए का हिस्सा है। अच्छा, बीफ के पाए का हिस्सा होता है नली। अभी मैं खाऊंगा नली बिरयानी और फिर चेक करते हैं। नली में ऊपर ये तो हड्डी होती है ना, तो कोई ये ना समझे कि ये तो हड्डी साथ दे दी है। असल पैसे होते हैं ये जो अंदर से इन्होंने चीज़ निकाली है, ये वाली, इसके सारे पैसे हैं कि नली के मज़े की चीज़ जो है वो ये होती है। कैसे क्या नली के अंदर से इसमें सिर्फ नली नहीं है, बीफ के इतने बड़े बड़े पीसेस भी हैं बीच में। मैं कहता हूँ क्या मज़ेदार चीज़ है वो। नली बिरयानी बना दी।
भाई गौसिया ने पैसे नहीं लिए, इनकी बड़ी मेहरबानी है। और ये गौसिया वाले गौसिया जरूर आना है। जरूर जाएंगे। हाँ भाई, शफैक टीवी की जानिब से आपका अपना लौंडा RHS जावेद निहारी पे पहुंच चुका है और जावेद निहारी की बड़ी तारीफ़ें वरीफ़ें सुनी है। अभी चेक करते हैं कि जावेद निहारी कैसी है, वरना जावेद निहारी को कटा देंगे भाई। निहारी में खाता नहीं। पाकिस्तान की रोटियां, नान, मैं बड़े खाना मेरे मुंह में पानी आ रहा है। एक चीज़ तो कंफर्म है कि लाहौर बहुत महंगा है कराची से। एक स्ट्रीट फूड में ये सिर्फ 150 रुपीज़ की इतनी ज़्यादा निहारी थी कि मैं कहता हूँ 2 बंदे खा लें। हालांकि मैं इतना ज़्यादा खाता हूँ। और इतनी कोई फिट किस्म की निहारी थी, बड़ा उसकी गाड़ी सी वो शोरा और खट्टी, क्या बात है। मैं कहता हूँ 18 किलोमीटर फ्रॉम द लास्ट डेस्टिनेशन खारादर पहुँच चुका हूँ बन कबाब खाने के लिए। इसाक बन कबाब 40 साल पुराना है, कभी भी बन कबाब खाया नहीं है मैंने। 30 रुपये का बन कबाब खाने के लिए 300 रुपया लगा के आए हूँ। चेक करते हैं। बन कबाब, या मुझे अंडे वाला बर्गर याद आ गया। ये क्या था? अबे ये क्या? अंडे किसके साथ बनाई है? चटनी। कसम से भूख लगना शुरू हो गई है। भूख तका के। हाँ भाई, ये बन कबाब मेरे पास आ चुके हैं और इस बन कबाब के अंदर ये एक बन है। बन के अंदर इन लोगों ने जो शामी, मेरे ख्याल ये शामी है, शामी डाली हुई है। और इस शामी को डिप करते हैं वाइट एग के, जो वाइट एग का फोम बना के उसके अंदर शामी डिप करके उसे फ्राई करते हैं और फ्राई करके इसके अंदर डालते हैं। और ये चटनी मुझे नहीं पता किस चीज़ की, अभी मैं ट्राई करूँगा तो मुझे फिर शायद अंदाज़ा हो जाए किस चीज़ की चटनी। यार ये बंदा भूख लगा रहा है, चावलों की तरह खा रहा, खुला मार रहा है। यार बन कबाब नस्ल ही है अंडे वाले बर्गर की, और वैसे ही है तकरीबन। मतलब मुझे लग रहा था मैंने कोई चीज़ कोई नहीं खाई हुई, वो है। अच्छा है यार अंडे वाला बर्गर। जल्दी आराम कराची, रेडी रहिएगा, मिलना हो तो। हाँ भाई, 14 अगस्त स्टार्ट हो चुकी है और आवाम जो है वो आतिशबाजी करने में पागल हुई है। तकरीबन 40 मिनट की लगातार आतिशबाजी देखने के बाद हम लोग आए धोरा जी। बिलाल भी मेरे साथ है और धोरा जी मशहूर है गोला गंडा के लिए। इधर लाइन में दोनों तरफ तकरीबन 20-25 गोला गंडा वाले बैठे हुए हैं। तो मैं जिस पे आया हूँ ये अंकल गोला कॉर्नर है और इनके पास ये पूछते हैं कौन कौन से फ्लेवर्स हैं। कौन कौन से भैया? गोले गंडे के फ्लेवर है हमारे पास, पाइनएप्पल है, आइसक्रीम सोडा है, रूह अफ़ज़ा है, ऑरेंज है, ब्लूबेरी है, स्पेशल आइसक्रीम गोला है, सादा गोला होगा फुल फ्लेवर वाला, ड्राई फ्रूट वाला स्पेशल है, फालूदा है। तो एक जो गोला गंडा मैंने देखा है बड़ा डिफरेंट सा, बाकी स्टिक में तो बन ही रहे हैं, लेकिन एक है इन्होंने बाउल के अंदर बनाते हैं और उसके ऊपर कुल्फा आइसक्रीम डाली होती है। तो मैं ट्राई करूँगा वो वाला बड़ा गोला गंडा। पीछे लड़का देख रहा है भाई। गर्मियों में गोला खाने का अपना मजा है। कसम से आज जो भूख लग रही है ना मुझे, ये देख के जिंदगी
और ये क्या बम्प गोला गंडा है इसके ऊपर, मतलब इन लोगों ने पहले इसमें बर्फ़ डाल के उसके ऊपर फ्लेवर्स डाले हैं और फिर आइसक्रीम के ऊपर मिल्क और चॉकलेट की टॉपिंग है। ओए होए होए। प्लस बादाम। जी हाँ ख़वातीन और हज़रात, आपका अपना RHS वापस अपने गेस्ट हाउस में आ चुका है। और वहाँ पे मैं इसलिए नहीं रुका क्योंकि वहाँ पे रश और शोर इतना ज़्यादा हो गया था कि मैं कहता हूँ उस लजीज़ गोले का जो है ना, मैं वहाँ पे रश में रिव्यू नहीं कर सकता था यार। वो गोला इतना कोई फिट किस्म का गोला था, कहते हैं फिट क्यों कहते हैं वो खाने को, फिट था वो गोला, फिट था वो। 300 रुपये का गोला था और हम 2 लोगों से वो ख़त्म नहीं हो रहा था, वो इतना ज़्यादा था क्वांटिटी में। ऊपर उसके 4 स्कूप उसके कुल्फ़ा के थे, उसके नीचे बादाम थे, उसके ऊपर वो मिल्क था, उसके ऊपर चॉकलेट थी, उसके ऊपर पता नहीं कौन से फ्लेवर थे। मैं कहता हूँ पहली बाइट में ही वो गोला प्लस कुल्फ़ा प्लस बादाम फ्लेवर, ओए होए होए होए, क्या ही बात है उस गोला गंडा की। खैर अगर आप गोला गंडा के शौकीन हो या नहीं हो, आपको धोरा जी का गोला अगर कभी भी कराची आओ तो लाजमी ट्राई करना चाहिए। अब तक के लिए इतना ही काफ़ी, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। ओके, तो ये देखने के बाद सबसे पहले तो ये कि मुझे भूख बहुत ज़्यादा लगी है, तो मैं खाना ज़रूर खाऊंगा आज। बहुत ज़्यादा भूख लगी है मुझे, ठीक है यार। मुझे ना वो नली बिरयानी बहुत ज़्यादा लगी। एक्चुअली उसने बताया भी कि ये 1992 से चल रही है, ठीक है। हाँ नली बिरयानी नहीं, नली बिरयानी 6 महीने से चल रही है। हाँ नली बिरयानी 6 महीने से चल रही है। नहारी आई थिंक 1992 से चल रही थी। अभी शायद कन्फ्यूज़ हो गया तो इग्नोर करिएगा, ठीक है। बाकी बहुत अच्छा लगा, भूख लग गई मुझे यार। कराची में जब भी आऊँगा तो खाऊँगा तो ज़रूर। क्या कहते हैं, कराची, लाहौर, फैसलाबाद, उसके बाद पेशावर, उसके बाद सवात, उसके बाद ये जगह मैंने घूमनी है। ज़रूर जाऊँगा खाने पीने के लिए। खाने पीने का तो मैं बहुत बड़ा शौकीन हूँ कसम से। अगर मैं कराची गया तो नली बिरयानी मेरी ख्वाहिश होगी कि मैं ज़रूर खाऊँ, ठीक है। अगर मैं वहाँ पर गया तो ज़रूर कोशिश करूँगा खाने की नली बिरयानी। ओए हो एक्चुअली मैंने कभी खाई भी नहीं ज़िंदगी में नली, लेकिन अगर गया तो खाऊंगा ज़रूर, ओके। दूसरा, निहारी का मैं इतना शौकीन नहीं हूँ, लेकिन फिर भी निहारी का मैं इतना शौकीन नहीं तो नहीं खाऊंगा क्योंकि मैंने कभी ज़िंदगी में खाई नहीं, तो मैं खाऊंगा भी नहीं, ठीक है। हाँ बर्फ़ वाला गोला अगर मैं गया तो मैं ज़रूर ट्राई करूँगा, लेकिन नली बिरयानी तो मेरी विश होगी कि मैं ज़रूर खाऊँ क्योंकि उसमें गोश्त भी है, नली भी है और बिरयानी है। तो ज़ाहिर बात है कराची की बिरयानी और बंदा खाए ना, ये हो सकता है, ठीक है। लेकिन मुझे बहुत मज़ा आया इसकी यार। मैंने इसके दूसरे व्लॉग्स भी देखे हुए हैं, मुझे अच्छा लगता है ये लड़का। मुझे इसका नाम नहीं सही तरह याद आ रहा, ठीक है। मैंने इसकी वीडियोज़ भी देखी हुई हैं, मैंने काफ़ी ज़्यादा देखी हुई हैं इसकी वीडियोज़, लेकिन मुझे इसका नाम सही तरह याद नहीं आ रहा, ठीक है। लेकिन बहुत अच्छा, मैंने इसके लाहौर के भी देखे हुए हैं खाने वगैरह के। ये लास्ट टाइम ऐसे ही पेशावर में भी किधर जाके इसने बनाया था। हाँ पेशावर के किधर जाके बनाया था, वो मरी वाली साइड पे जो बकरा अंदर डाल के निकालते हैं, चावल अंदर होते हैं, वो भी मैंने देखा था इसका। बहुत अच्छा लगता है ये मुझे बंदा, इसकी बहुत ही ज़्यादा अच्छी वीडियोज़ होती हैं, मैं ज़रूर देखता हूँ। अगर आप लोग देखना चाहें तो ज़रूर देखिएगा। ओरिजिनल वीडियोस का लिंक इज़ ऑलवेज ऑन इन डिस्क्रिप्शन, गो एंड चेक इट आउट। और ये मैंने आज वैसे थोड़ा पंगा कर लिया, तो मैंने कहा आर भी तो लिखना चाहिए। हाँ मुझे पता है ये बीच नीचे से छोटा हो गया, ऊपर से मोटा हो गया, तो वो इग्नोर करिएगा। लेकिन मैंने सोचा पीछे बहुत सिंपल लगता है तो कुछ लगा दूँ। एक्चुअली मैं पूरा लगाने वाला था, लेकिन टाइम नहीं मिला, तो जितना मेरे पास हो सका मैंने उतना लगा दिया। बाकी अगली वीडियो में आहिस्ता लगा दिया जाएगा। बाकी मिलेंगे मेरी अगली वीडियोस में। जाके सब्सक्राइब करना, लाइक करना, कमेंट करना मत भूलिएगा। इंशाल्लाह अपनी दुआ में मुझे याद रखिए। लव यू गाइस, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़। सब्सक्राइब करना तो भूलिएगा मत ना।